ब्लैकी को मिला एक रोबोट, लेकिन वो मदद करने की जगह शरारत करने लगा। एक दिन ब्लैकी को एक छोटा सा रोबोट मिला। रोबोट बोला, हेलो ब्लैकी, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। ब्लैकी ये सुनकर खुश हो गया। उसने कहा, जाओ पहले मेरे लिए दूध लाओ। रोबोट रसोई में गया, लेकिन गलती से उसने दूध की जगह पूरी बाल्टी पानी ब्लैकी पर डाल दी। ब्लैकी पूरा भीग गया। रोबोट बोला, सॉरी, सिस्टम एरर। ब्लैकी गुस्से में बैठ गया और फिर ब्लैकी रोने लगा, क्योंकि अभी तक आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।